मेडिकल स्टूडेंट्स, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ब्रेथ साउंड्स। तो ब्रेथ साउंड्स को हम दो में पढ़ते हैं। एक तो होती हैं अपनी एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स, जिसको अपन बोलते हैं एडवेंटिशियस ब्रेथ साउंड्स। अब जो एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स है उसको हमने दो में डिवाइड किया है। एक तो है कंटिन्यूअस और दूसरा होता है डिसकंटिन्यूअस। अब कंटिन्यूअस का क्या मतलब होता है? जब भी हम ब्रीदिंग करते हैं तो उसमें एक फेज़ होता है इंस्पिरेशन और दूसरा होता है एक्सपिरेशन। तो इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन, तो जो एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स हैं वो इंस्पिरेशन में भी हो सकते हैं, एक्सपिरेशन में भी हो सकते हैं, या फिर दोनों में हो सकते हैं। ठीक है। अब अगर वो पूरे इंस्पिरेशन के दौरान, ठीक है, अगर कोई भी ब्रेथ साउंड जो है अगर पूरे इंस्पिरेशन में रहता है तो वो कंटिन्यूअस है। ठीक है, पूरे ब्रेथ इंस्पिरेशन में रहता है तो कंटिन्यूअस है, और उसके भी एक पर्टिकुलर फेज में अगर रहता है तो वो क्या है, डिसकंटिन्यूअस है। ठीक है, तो ये होता है कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस। दूसरा क्लासीफाई करने का तरीका होता है कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस को, कि जो कंटिन्यूअस एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स होते हैं वो म्यूजिकल होते हैं और डिसकंटिन्यूअस वाले क्या होते हैं, नॉन म्यूजिकल होते हैं। अब कंटिन्यूअस के अंदर भी दो होते हैं, बीज होता है, एक रोंकाई होता है। डिसकंटिन्यूअस में क्रेपिटेशंस होते हैं और प्लूरल रब होता है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं कंटिन्यूअस एडवेंटिशियस साउंड्स। तो कंटिन्यूअस एडवेंटिशियस साउंड्स क्या होते हैं, म्यूजिकल इन क्वालिटी होते हैं। ठीक है, और मैकेनिज्म ऑफ प्रोडक्शन देखें तो एयर फ्लो लिमिटेशन ड्यू टू नैरोइंग ऑफ एयरवे। जब हमारा एयरवे नैरो हो जाता है तो उसकी वजह से एयर फ्लो लिमिटेशन होता है, एयर फ्लो रुक जाता है, उसकी वजह से जो साउंड्स आती है वो कंटिन्यूअस एडवेंटिशियस साउंड्स होती हैं, जो कि बीज और रोंकाई होती हैं। ये एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से आती हैं। ठीक है, इसमें पहला है वीज। तो बीज साउंड कैसा होता है वो एक बार सुन लीजिए आप। बीज जो साउंड होता है वो हाई पिच होता है, उसका फ्रीक्वेंसी 400 हर्ट्ज से ज़्यादा होता है, और उसकी क्वालिटी जो होती है वो हिसिंग क्वालिटी, मतलब सीटी जैसी उसकी आवाज़ होती है। प्रीडोमिनेटली अराइज फ्रॉम स्मॉल एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन। तो ये स्मॉल एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से आता है, और मेनली एक्सपायरेटरी फेज के अंदर ये देखने को मिलता है। ठीक है, एंड पॉलीफोनिक होता है। अब पॉलीफोनिक क्या होता है, अगर जो साउंड की इंटेंसिटी है, ठीक है, वो कांस्टेंट रहती है, अगर साउंड की इंटेंसिटी पूरे फेज के अंदर अगर कांस्टेंट रहती है तो उसको बोलते हैं मोनोफोनिक। उसको क्या बोलते हैं, मोनोफोनिक। ठीक है, और अगर वो वेरिएबल होती है साउंड की इंटेंसिटी, एक्सपायरेटरी फेज के अंदर होता है ये, तो अगर एक्सपायरेटरी फेज के अंदर वो वेरिएबल है तो वो पॉलीफोनिक है। ठीक है, और जो बीजिंग साउंड देखने को मिलती है वो ब्रोंकियल अस्थमा और कोरोनरी ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज के अंदर देखने को मिलती है। अब कंटिन्यूअस एडवेंटिशियस साउंड्स में दूसरी आती है रोंकाई। रोंकाई स्नोरिंग और गार्गलिंग साउंड होती है, खर्राटे जैसी आवाज़ आती है। वो आप एक बार सुन लीजिए रोंकाई कैसी होती है साउंड। रोंकाई साउंड, अब जो रोंकाई साउंड है और व्हीजिंग साउंड है उसको डिफरेंशिएट करने का एक तरीका है कि जो ब्रोंकाई होती है वो हाई पिच होती है और व्हीजिंग जो होती है वो हाई पिच होती है और रोंकाई लो पिच होती है। दूसरा जो व्हीजिंग होती है वो स्मॉल एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होती है, और रोंकाई होती है वो लार्ज एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होती है। यूजुअली प्रोड्यूस व्हेन एयर मूव्स थ्रू द ट्रैकियोब्रोंकियल पैसेज इन द प्रेजेंस ऑफ म्यूकस और रेस्पिरेटरी सीक्रेशंस। और ये वो थोड़ी सी कैसी होती है, सीटी जैसी हिसिंग साउंड होती है, और ये होती है स्नोरिंग और मतलब गार्गलिंग साउंड, खर्राटे जैसी। दूसरी हम डिसकंटिन्यूअस एडवेंटिशियस साउंड्स की बात करते हैं, जो कि नॉन म्यूजिकल इन क्वालिटी होता है। ठीक है, इसमें पहले आता है क्रेपिटेशंस, क्रैकल्स या रेल्स। ये मेनली इंस्पिरेटरी फेज के अंदर देखने को मिलते हैं, क्रेपिटेशंस। ठीक है, इसमें दो तरह के क्रेपिटेशंस होते हैं, फाइन और कोर्स। सबसे पहले आप सुनिए फाइन क्रेपिटेशंस कैसे होते हैं, उसकी साउंड सुनिए। ठीक है, हेडफोन लगा के सुने तो ज़्यादा सही रहेगा। अब सुनिए आप कोर्स क्रेपिटेशंस। अब देखिए इनमें डिफरेंस क्या है फाइन क्रेप्स और कोर्स क्रेप्स में। तो फाइन क्रेप्स आते हैं ड्यू टू सडन स्नैपिंग ओपनिंग ऑफ एयरवे व्हेन एयर फ्लोज थ्रू इट। जब भी किसी पैसेज से एयर फ्लो होती है और एकदम से जो ब्लॉक है, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन है, एकदम से जब खुलेगा तब जो साउंड आएगी वो फाइन क्रेप्स आएंगे। एंड कोर्स ड्यू टू बबलिंग साउंड्स प्रोड्यूस बाई पैसेज ऑफ एयर थ्रू एक्यूमुलेटेड सीक्रेशंस। अगर
पैसेज के अंदर सीक्रेशंस है, वहाँ पे म्यूकस है, सीक्रेशन है, उसके अंदर की वजह से, उसकी वजह से जो बबलिंग साउंड्स आती है वो कोर्स क्रेप्ट्स होते हैं। फाइन क्रेप्ट्स हाई पिच के होते हैं और नॉन पाल्पेबल होते हैं, कोर्स वाले लो पिच होते हैं और पाल्पेबल होते हैं। अब पाल्पेबल का मतलब ये है कि अपन चेस्ट पे हाथ रखेंगे तो हमें फील होंगे कोर्स क्रेपिटेशंस, ठीक है। एग्जाम्पल, फाइन क्रेप्ट्स इनिशियल स्टेज ऑफ निमोनिया, कोर्स क्रेप्ट्स लेट स्टेज ऑफ निमोनिया। फाइन क्रेप्ट्स पल्मोनरी एडिमा अर्ली स्टेज एंड ये पल्मोनरी एडिमा लेट स्टेज। डिस्कंटिन्यूअस के अंदर दूसरा आता है प्लूरल रब। रब का मतलब ये मतलब एक तरीके से रगड़ने की वजह से, रबिंग की वजह से, फ्रिक्शन की वजह से साउंड आती है। ग्राफ्टिंग साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू द रबिंग ऑफ इन्फ्लाम्ड प्लूरल सरफेस अगेंस्ट ईच अदर। हियर्ड इन बोथ फेजेस ऑफ रेस्पिरेटरी फेज, दोनों फेजेस के अंदर देखने को मिलेगा। एंड डिसअपियर ऑन होल्डिंग द ब्रेथ। देखो, एक होता है पेरिकार्डियल रब और एक होता है प्लूरल रब। तो पेरिकार्डियल रब और प्लूरल रब को कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? इसके थ्रू ये जो है ना, प्लूरल रब जो होता है वो डिसअपियर हो जाएगा। हम पेशेंट को बोलेंगे कि वो ब्रेथ को होल्ड करें, और अगर ये डिसअपियर हो जाता है तो प्लूरल रब है, और नहीं होता है तो पेरिकार्डियल रब है। ये कैंसर, निमोनिया एंड पल्मोनरी एम्बोलिज्म के अंदर देखने को मिलता है। उनके देखिए एक बार प्लूरल रब। ब्रेथ साउंड्स की नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स 3 तरह की होती हैं, वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स, ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड्स और ब्रोंको वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स। तो वेसिकुलर और ब्रोंकियल बात करेंगे, और ब्रोंको वेसिकुलर इसका इंटरमीडिएट है, नाम से पता चल रहा है। अब वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स जो होते हैं, वेसाइकल्स का मतलब होता है, वेसिकुलर मतलब वेसाइकल्स, और वेसाइकल्स का मतलब होता है एल्वेलाई। लेकिन एक मिसनोमर है ये एल्वेलाई की वजह से नहीं होती है। इट इज़ नॉट जनरेटेड एट द लेवल ऑफ एल्वेलाई, ये एक मिसनोमर है, ठीक है। एल्वेलाई के लेवल पे जनरेट नहीं होती वेसिकुलर ब्रेथ साउंड, याद रखना। इसका साइट ऑफ प्रोडक्शन होता है सेगमेंटल एंड लोअर एयरवे। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, जैसे ट्रैकिया है अपना, ट्रैकिया 2 में डिवाइड होगा, ये मेन ब्रोंकस यहाँ पे लोअर ब्रोंकस और ये सेगमेंटल ब्रोंकस, ठीक है। तो ये लोअर ब्रोंकस और सेगमेंटल ब्रोंकस होते हैं, उसके लेवल पे ये वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स जनरेट होती हैं। डिस्ट्रीब्यूशन मोस्ट ऑफ द चेस्ट, ज़्यादातर चेस्ट के अंदर ये देखने को मिलता है। इसके कैरेक्टर्स हैं वीजिंग क्वालिटी, लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ इंस्पिरेटरी फेज, नो गैप बिटवीन द इंस्पिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी फेज, और इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी फेज का जो रेशो है वो 2:1 या 3:1 होगा, क्योंकि इसमें इंस्पिरेटरी फेज क्या है, लॉन्ग है, तो 2:1 या 3:1 है। लो पिच एंड सॉफ्ट। एक बार आप इसको वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स सुन के देखो, वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स। और दूसरी होती है ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड्स। अब एक चीज़ समझो आप, जैसे हम ब्रीथिंग करते हैं तो सबसे पहला फेज होता है इंस्पिरेशन, फिर होता है एक्सपायरेशन फेज। तो इंस्पिरेशन में सबसे पहले जब हम लेंगे तो ब्रीथिंग कहाँ पे जाएगी, ट्रैकिया, ब्रोंकाई। तो ये क्या है, लार्ज एयरवे। इसके अंदर एयर जब होती है, एयर इन लार्ज एयरवे, जब एयर लार्ज एयरवे के अंदर होता है तो ब्रोंकियल साउंड्स आती है, और जब एयर स्मॉल एयरवे के अंदर होता है तो वेसिकुलर साउंड आती है। फिर एयर एक्सपिरेशन के अंदर सबसे पहले स्मॉल एयरवे में जाएगी, फिर उसके बाद लार्ज एयरवे में। इसीलिए वेसिकुलर साउंड्स होती है ना, उसके अंदर कोई गैप नहीं होता है, नो गैप। लेकिन जो ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड होगी उसके अंदर गैप आ जाएगा, ठीक है। लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्सपायरेटरी फेज, ब्रोंकियल वाली लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्सपायरेटरी फेज एंड, ठीक है, गैप बिटवीन द इंस्पिरेटरी फेज एंड एक्सपायरेटरी फेज, ठीक है। हाई पिच रहेगा, लाउड रहेगा, और इंस्पिरेटरी एक्सपायरेटरी, यहाँ पे एक्सपायरेटरी फेज लॉन्ग है तो ये 1:2 रहेगा, ठीक है। हियर नॉर्मली ऑन स्किन ओवर द लेरिंग्स एंड ट्रैकिया, लेरिंग्स और ट्रैकिया पे इसको सुन सकते हैं, एंड पोस्टीरियर ओवर स्पाइन बिटवीन द C7 to T3, ठीक है। उनके देखिए आप ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड। अब लास्ट आती है अपनी ब्रोंको वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स। ब्रोंको वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स, एक बार आप ब्रोंको वेसिकुलर ब्रेथ साउंड सुन के देखो। ये ब्रोंकियल और वेसिकुलर साउंड्स का इंटरमीडिएट है। इसमें इंस्पिरेटरी फेज और एक्सपिरेटरी फेज इक्वल इंटेंसिटी एंड ड्यूरेशन का होगा, इंटरमीडिएट टू द ब्रोंकियल एंड वेसिकुलर साउंड्स। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। इसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को, मेडिकल स्टूडेंट्स को शेयर करना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।